नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर अनुराग है। मैं चेस्ट स्पेशलिस्ट हूँ। आजकल पेशेंट्स में लंबे समय तक चलने वाली खांसी की बीमारी बहुत आम तौर पर देखने मिलती है। इसके कई सारे कारण हैं। सर्दी ज़ुकाम होने के बाद जब हमें ब्रोंकाइटिस हो जाता है, इसका मतलब हमारे एयरवेज सिकुड़ जाते हैं। उसकी वजह से ये खांसी लंबे समय तक चलती है। ये प्रॉब्लम बच्चों में और बड़ों में दोनों में देखने मिलती है। इसका बहुत ही सरल और सिंपल उपाय अवेलेबल है।